हेलो मिस्टर अंश सर, किसी ने आपको याद किया है? अंश जी, कोई आपसे बात करना चाहता है, प्लीज फोन उठा लीजिए ना। हेलो मिस्टर अंश, योर फोन इज रिंगिंग, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपसे बात करना चाहता है मिस्टर अंश, प्लीज 1-2 मिनट का समय निकालकर फोन उठा लीजिए ना। हेलो मिस्टर अंश जी, प्लीज फोन रिसीव कर लीजिए ना। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर अंश, आपका फोन कब से बज रहा है?